अल्लाह अकबर। डीजी खान और राजनपुर में ये सैलाब आ चुका है। आप लोग ये स्क्रीन पे देख सकते हैं किस तरह ये मवेशी सैलाब में बह जा रहे हैं। बहुत ज़्यादा माल का नुकसान हुआ है, बहुत ज़्यादा लोगों के मवेशी सैलाब में बह गए हैं। आप लोग ये देख सकते हैं कितनी तेज़ी से ये रेला जा रहा है। इस किसान के मवेशी बह गए हैं। ये देखें किस तरह सैलाब में इसके मवेशी ज़ाया हो चुके हैं और ये बंदा बिल्कुल बिल्कुल अकेला यहाँ पे अपने मवेशियों को पुकार रहा है। कोई इसकी मदद को सुनने के लिए नहीं पहुँच रहा। अल्लाह ताला इस किसान की मदद फरमाए। अल्लाह ताला मुल्क पाकिस्तान को